दोस्तों इस वीडियो में दिखाया गया है कि अगर आपका टेम्पर टूट गया है तो उसको घर ही में कैसे बनाए, वो भी चावल की मदद से। तो ये लड़का एक पुराना मोबाइल ले लेता है, उसको हथौड़ी से तोड़ने लगता है। उसको अच्छे से तोड़ने के बाद यह उस पर पेस्ट की परत लगाने लगता है और पेस्ट की परत लगाने के बाद वह उसको केले के छिलके पोंछता है और एक चावल के डिब्बे में अच्छे से पैक कर देता है, उसमें नींबू निचोड़ देता है। और उसके बाद क्या करता है ये, पर इससे आगे का वीडियो देखने से पहले हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो ये लड़का जैसे ही चावल से फ़ोन निकालता है उसका फ़ोन बिल्कुल ब्रांड न्यू हो जाता है, बिल्कुल चमक जाता है।